सबको पता है रेलवे में एलसीएम एचसीएफ के हर शिफ्ट में सवाल आते हैं, तो इसके लेटेस्ट सवालों को क्यों छोड़ रहे हो? तीन संख्याएं 5 4 3 के अनुपात में हैं, उनका एलसीएम है 4980, एचसीएफ बताओ। जैसे मान लीजिए संख्याओं का एचसीएफ एच है, तीन संख्याओं का रेशियो दिया है 5 4 3, तो उनका एलसीएम क्या होगा? देखिए एलसीएम के अंदर एचसीएफ तो आएगा ही आएगा। ये जो रेशियो है 5 4 3, इनका आप एलसीएम ले लीजिए। 5 4 3 तीनों से कटने वाली संख्या क्या हो जाएगी? 5 चौक 20 60, यानी कि ये तीनों संख्याओं का एलसीएम हो जाएगा। और इस सवाल में आपको 4980 दिया हुआ है, 0 से 0 कट गया, तो एचसीएफ क्या आ गया मेरे भाई? 6 48 1 6 18, 83 संख्याओं का एचसीएफ आ गया मेरे दोस्त। तो बहुत इजी सवाल ये बनता है, ये करके बताओ। लेट